बच्चों, आपके आसपास का वातावरण कैसा होना चाहिए? साफ सुथरा होना चाहिए। वेरी गुड। साफ सुथरे वातावरण के लिए आप क्या करेंगे? पेड़ पौधे लगाएंगे। वेरी गुड। जब पेड़ पौधे बड़े हो जाएंगे तो उन पर कौन कौन रहते हैं? उन पर पक्षी रहते हैं। आइए आज हम आपको पार्ट 2 चिड़िया की बच्ची का रिवीजन कराएंगे। एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसका नाम है चिड़िया की बच्ची। इस कहानी में एक चालाक सेठ होते हैं जो चिड़िया को पिंजड़े में बंद करना चाहते हैं और उसके साथ जो है गलत व्यवहार करना चाहते हैं, परंतु उन चिड़िया बहुत भोली होती है। चिड़िया को बातों में उलझाए रखना चाहते हैं और उस पर एक योजना बनाते हैं और चिड़िया उस मुसीबत से किस प्रकार निकलकर बाहर आती है इस कहानी में बताया गया है। एक सेठ होते हैं जिनका नाम होता है माधव दास। वे बहुत ही देखने में, बाहर से देखने में बहुत सज्जन लगते हैं। उनके पास एक बहुत बड़ी कोठी होती है। कोठी के सामने वे एक विशाल जो है बगीचा लगवाते हैं क्योंकि उन्हें प्रकृति से बहुत लगाव होता है। इसीलिए वहाँ पर आसपास के पक्षी विचरण करने आते हैं और वहाँ पर अचानक एक दिन गुलाब की टहनी पर एक सुंदर सी चिड़िया बैठी हुई होती है। उस चिड़िया पर सेठ माधव दास जी का मन ललचा जाता है। सेठ माधव दास उस चिड़िया को अपने बगीचे में रखना चाहते हैं क्योंकि उसके रखने से सुंदरता और बढ़ जाती है। बट इसलिए उन्होंने उसकी पकड़ने की एक योजना बनाई। उन्होंने उस चिड़िया को अपने बातों में लगाए रखा। बातों में लगाने पर चिड़िया को लगा कि मेरे साथ कोई गलत होने वाला है, परंतु उन्होंने बड़ी मीठी मीठी बातें की। उन्होंने उनसे पूछा तुम्हारे घर में कितने सदस्य हैं? तो उन्होंने चिड़िया ने भोलेपन में और नादानी में सही जवाब दिया कि मेरे पास मेरे दो भाई और एक बहन है। उन्होंने कहा मुझे अपनी माँ से मिलना है। तो उन्होंने कहा नहीं, यह बगीचा मैंने आपके लिए ही बनवाया है, आप इसे अपना ही बगीचा समझें, आप परेशान ना हो। मैं आपके लिए यहाँ पर एक सुंदर सा सोने का पिंजरा भी बनवाऊंगा जिसमें आप आराम से रहें और आपको सब सुविधा होगी। अब चिड़िया को इसको सुनकर बड़ा भय लगने लगा। उसने कहा मैं अपनी माँ से मिलने के लिए व्याकुल हूँ, परंतु उन्होंने कहा अभी तो बहुत उजाला है, आप परेशान ना हो, जब उजाला धीरे धीरे समाप्त होगा तब चले जाना। अचानक उनके नौकर आते हैं और वे नौकर जो है चिड़िया को पकड़ने की कोशिश करते हैं। चिड़िया बड़ी मुश्किल से फड़फड़ाती हुई बाहर निकलती है और अपनी माँ के पास अपनी माँ की छाती से या गोद में चिपट जाती है। माँ ने चिड़िया को बच्चे को देखकर घबरा जाती है और उनसे पूछती है बेटा क्या हुआ? तो वह सुबकती रहती है, वह अपनी बात को स्पष्ट नहीं कर पाती। तो बच्चों उसकी मुंह से जो है शब्द नहीं निकल पाते। तो जब हमारे पास अचानक विपदा आती है तो हमारे साथ भी ऐसा ही होता है। लोग बाहर से कुछ होते हैं और अंदर से कितने चालाक होते हैं। इस कहानी में हमें यह सीख दी गई है कि हमें अपने माता पिता के पास रहना चाहिए, हमें माता पिता की सीख माननी चाहिए, हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो गलत हो और हमें पशु पक्षियों से लगाव रखना चाहिए क्योंकि पशु पक्षी जो है जो भोलेपन होते हैं उनके भोलेपन की हमें लाभ नहीं उठाना चाहिए। इसलिए जो लोग बाहर से सीधे होते हैं और अंदर से चालाक होते हैं, ऐसे वातावरण में ऐसे लोगों से हमें बचकर रहना चाहिए। और हमें जो है यदि जो लोग पक्षियों को मनोरंजन के तौर पर अपना समझते हैं और उनके साथ अपराध करते हैं, ये बहुत बड़ा अपराध होता है क्योंकि हमें किसी का जीवन छीनना नहीं चाहिए। हमें किसी के जीवन छीनने का अधिकार नहीं है। हम जीवन देने की सोचें, किसी के जीवन को लेने की ना सोचें। अपने मन में अच्छे विचार रखें, घृणा के विचार ना रखें। दैट्स ऑल।
चलिए बच्चों, अब हम आपको पाठ 2 के शब्दार्थ और कठिन शब्दों का रिवीजन कराएंगे। नंबर 1, उजाला। उजाले का अर्थ होता है रोशनी और प्रकाश। नंबर 2, जतन। जतन का अर्थ होता है कोशिश और प्रयत्न। नंबर 3, बाट। बाट का अर्थ होता है इंतजार और प्रतीक्षा। नंबर 4, प्रकृति। प्रकृति का अर्थ होता है स्वभाव और कुदरत। नंबर 5, चित्त। चित्त का अर्थ होता है मन। आइए बच्चों एक बार और फिर रिवीजन करते हैं। नंबर 1, उजाला। उजाले का अर्थ होता है रोशनी और प्रकाश। नंबर 2, जतन। जतन का अर्थ होता है कोशिश और प्रयत्न। नंबर 3, बाट। बाट का अर्थ होता है इंतजार और प्रतीक्षा। नंबर 4, प्रकृति। प्रकृति का अर्थ होता है स्वभाव और कुदरत। नंबर 5, चित्त। चित्त का अर्थ होता है मन।